करते हैं। जैसे कि आज हमारे पास है ये मार्वल का स्पाइडरमैन, जो कि टोटली डिफरेंट है। ये एक ऐसा स्पाइडरमैन मार्केट में अवेलेबल है जो कि एक्चुअली में स्लाइडिंग प्लेट पे चलता है। इस स्पाइडरमैन में मिलने वाले हैं आपको डिफरेंट फीचर्स। इस स्पाइडरमैन में मिलने वाला आपको एक रिमोट कंट्रोल, इसमें मिलने वाली है म्यूजिक, इसमें मिलने वाले लाइट्स, इसमें मिलने वाला है 360 डिग्री का ऑप्शन, यानी कि ये स्पाइडरमैन 360 डिग्री भी टर्न करेगा। और साथ ही साथ में मिलने वाला है एक सरप्राइज फीचर। यस, ये चलता है एक ऑटो ड्राइव ऑप्शन पे, वो हम आगे आपको बताएंगे। तो फिलहाल हम अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। अनबॉक्सिंग स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब के साथ में एक बेल आइकन है, उसको क्लिक करना भी मत भूलिएगा। अब हम स्टार्ट करते हैं। रिमोट और एक 700 mAh की बैटरी। ये एक 4.8 वोल्ट का चार्जर है जो उसके साथ फ्री आता है। तो फटाफट से हम इसका एक बिल्ड रिव्यू ले लेते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कलर्स बहुत सुंदर है, काफ़ी अच्छा कलर कॉन्ट्रास्ट बनाया हुआ है। साथ ही साथ में यहाँ पर लिखा हुआ है हैप्पी स्कूटर, और यहाँ पर वेब के साथ में एक स्पाइडरमैन दिखाया गया है और बहुत ही क्यूट स्पाइडरमैन है, काफ़ी डिफरेंट है। तो फटाफट से हम इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। अनबॉक्सिंग करने के लिए हमें दिया गया है एक बैटरी कंपार्टमेंट। इसके अंदर एक रिचार्जेबल बैटरी डलेगी। ये 700 mAh 4.8 वोल्ट की बैटरी है। इसके साथ में मिलता है एक रिमोट, जिसके अंदर आपको फ्रंट का ऑप्शन है, 360 डिग्री रोटेशनल ऑप्शन है, और ये इसका एक सरप्राइज ऑप्शन है। यस, ये है ऑटो मोड ऑप्शन। इसके बारे में हम अभी बात करेंगे। तो फाइनली अब हमने इस रिमोट के अंदर बैटरी डाल ली है। ये है इसका ऑन ऑफ का ऑप्शन, ये है 360 डिग्री, ये है 360 डिग्री, ये है इसका ऑन ऑफ का ऑप्शन, और ये है फ्रंट का ऑप्शन, और ये है इसका सरप्राइज ऑप्शन, दैट मीन्स एक ऑटो मोड का ऑप्शन। ओके, तो फिलहाल अब हम इस स्पाइडरमैन के बारे में बात कर लेते हैं। तो इस स्पाइडरमैन के नीचे ये एक बटन का ऑप्शन दिया गया है। इसमें अगर आप राइट साइड लेके जाएंगे बटन को तो आपको सिर्फ लाइट्स ऑन होंगी, मिड में रखेंगे तो फिर ये ऑफ रहेगा, और लेफ्ट साइड पे रखेंगे तो म्यूजिक चलेगा। हम विदाउट म्यूजिक ऑन करके देखते हैं। जैसे कि हम देख पा रहे हैं इस पे 360 डिग्री इस पे फ्रंट है, तो अगर हम 360 डिग्री क्लिक करेंगे, दिस इज समथिंग वेरी गुड। ये प्रॉपर 360 डिग्री टर्न ले रहा है, कहीं भी नहीं रुक रहा है। और प्लस पॉइंट ये है कि ये अपनी जगह से डिसबैलेंस नहीं हो रहा। और अगर हम ये वाला ऑप्शन दबाते हैं तो शायद ये फ्रंट का ऑप्शन अपने तरीके से। ओके, तो अब हम फ्रंट को यूज करेंगे, उसके साथ में 360 डिग्री यूज करेंगे। ओके, तो अब हम इसका एक ये ऑटो मोड ऑप्शन भी ट्राई करते हैं कि ये कैसे चलता है। ओके, तो ये ऑटो मोड ऑप्शन है, ये हम दोबारा ट्राई करने वाले हैं क्योंकि लास्ट वाले शॉट में ये हमारा स्पाइडरमैन स्टेडियम से बाहर हो गया था, फ्रेम से बाहर हो गया था। अब दोबारा से स्टार्ट करते हैं। ओके, काफ़ी फास्ट है ये। मैं ट्राई करूंगा ऑटो मोड ऑप्शन को अपने रिमोट से कंट्रोल करने की, सो दैट ये फ्रेम से बाहर ना चला जाए। इसका ऑटो मोड ऑप्शन काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बढ़िया। मैंने उम्मीद नहीं की थी इतना अच्छा होगा। मैं आपको बता देता हूँ इस ऑटो मोड ऑप्शन का जो मेन फीचर है वो एक्चुअली में ये क्यों रखा गया कि कहीं ना कहीं रिमोट कंट्रोल ऑप्शन छोटी एज का बच्चा ज़्यादा अच्छे से मैनेज नहीं कर पाता। उसके लिए बहुत ईजी है, आपको कुछ नहीं करना, आपको यहाँ से बटन ऑन करना है और यहाँ से ऑटो मोड का ऑप्शन क्लिक करना और ये अपने आप चलने लगेगा। इसका जो सेकेंड सरप्राइज फीचर है उसका बेस्ट पार्ट ये है, आपको कुछ नहीं करना। जैसे कि आप फॉर एग्जाम्पल आप खेल रहे हैं इस टॉय से और आपका ये टॉय चलते चलते गिर गया, तो आपको वहां पर जाकर इस टॉय को उठाने की जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ ये रिमोट उठाना है। रिमोट उठाने के बाद ये बटन दबाकर ये बटन उठाना है, ऑटोमेटिक उठ जाएगा। अदरवाइज आपको सिर्फ एक बार इस बटन को प्रेस करना है, ये ऑटोमेटिकली अपनी जगह पर वापसी उसी पोजीशन पे आ जाएगा। आपको करके दिखाता हूँ।
दिस इज समथिंग वेरी गुड। ये एक सरप्राइज फीचर है जो मैंने उम्मीद नहीं की थी। अब इसको उल्टा रखकर एक बार ही ट्राई करते हैं। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं जैसे खड़ा हो तो इसको ऑफ कर दे, ये अपनी वापसी उसी पोजीशन पे आ गया। बहुत ही अच्छी चीज़ है। अगर हम इसके बैटरी बैकअप और चार्जर की बात करें तो इसके अंदर 700 mAh की बैटरी है और 4.8 वोल्ट का चार्जर है जो कि USB चार्जर है। आई थिंक USB चार्जर बाकी टॉयज में नहीं आता है, कुछ कुछ टॉयज में आता है, लेकिन अब ट्रेंड आ रहा है कि बाकी टॉयज में भी चाइना USB चार्जर डाले। उसका रीज़न ये होता है कि चाइना के कहीं ना कहीं एक्सपेंसेस बचते हैं, उनको अलग से एडेप्टर नहीं देना पड़ता, उसका खर्चा बच जाता है। दूसरी बात ये USB चार्जर बहुत इजी होता है, आप किसी भी iPad, किसी भी लैपटॉप में, किसी भी मोबाइल के एडेप्टर में कनेक्ट करके इसको ईजिली चार्ज कर सकते हो। तो दिस इज समथिंग वेरी गुड और ये मेरे ख्याल से हर टॉय में आना चाहिए। में इसके अंदर 4.8 वोल्ट की बैटरी दी गई है, तो मेरे ख्याल से इसका जो बैटरी बैकअप होना चाहिए वो 30 to 35 मिनट्स होना चाहिए और इसका जो चार्जिंग टाइम है वो समवेयर अराउंड 60 मिनट्स टू 80 मिनट्स के बीच में होगा अगर हम बात करते हैं फुल चार्जिंग की। इनफैक्ट ये टॉय मैं रिकमेंड करूँगा, छोटे बच्चों के लिए भी ये रिकमेंड करूँगा, अगर कोई 6 to 7 ईयर्स 8 ईयर्स का भी है उसके लिए भी रिकमेंड करूँगा। अब हम बात कर लेते हैं इस चीज़ के बारे में कि क्या हमें इसे खरीदना चाहिए और क्यों हमें इसे नहीं खरीदना चाहिए। इसे हमें खरीदना चाहिए इसलिए क्योंकि एक रिमोट कंट्रोल भी है, ये चार्जेबल भी है, आपको अलग से बैटरीज की ज़रूरत नहीं है। सबसे बेस्ट पार्ट है कि इसके अंदर म्यूट का ऑप्शन है, आपको कुछ नहीं करना, जब आपका मन है तब खेले। अगर आपका मन है कि बच्चा खेले लेकिन आप इरिटेट ना हो इसकी म्यूज़िक से, तो आप इसके अंदर म्यूट का ऑप्शन यूज़ करके इसकी आवाज़ को म्यूट कर सकते हैं। और साथ ही साथ में जो इसका बेस्ट फीचर दिया गया है वो तो मैंने आपको समझा ही दिया है कि ये ऑटोमेटिकली गिरेगा, आप बटन क्लिक करेंगे ऑटोमेटिकली खड़ा हो जाएगा। बस एक मुझे फीचर नहीं समझ में आया जिसकी वजह से मैं बोलूँगा कि अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो इसकी वजह से इसे ना खरीदें। वो फीचर है कि इसके अंदर आप जो देख रहे हैं ये बैटरी कंपार्टमेंट, इसके अंदर बैटरी को निकाल कर चार्ज करना पड़ता है जो कि थोड़ा सा टफ हो जाता है लोगों के लिए कि इसको बार बार निकालें बार बार डालें। थोड़ा सा लेजीनेस भी आती है कि इसको क्यों बार बार निकालना, क्यों बार बार डालना। तो कंपनी को इस चीज़ पे ज़रूर ध्यान देना चाहिए था। तो अगर आपके पास ये स्पाइडरमैन है तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके पास स्पाइडरमैन है या नहीं है। अगर है तो आपको कितना पसंद है। आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कुछ भी पूछ सकते हैं किसी भी टॉय के बारे में। आपको सिर्फ उस टॉय का नाम लिखना है और साथ ही में उसका मॉडल नंबर लिखना है। साथ ही साथ में आप कमेंट करके हमें प्लीज़ ज़रूर बताइए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आपको हमारी वीडियो नहीं पसंद आई है तो प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि आपको हमारी वीडियो क्यों नहीं पसंद आई।